मौसम में बदलाव, धूल मिट्टी, सर्दी, बुखार या संक्रमण की वजह से हमें खांसी होने लगती है। वैसे तो बाजार में काफ़ी सारी खांसी की दवाइयाँ उपलब्ध हैं, लेकिन कुछ दवाई को जब तक आप यूज़ करते हैं तब तक खांसी में आराम रहता है और आपके दवाई बंद करते ही खांसी दोबारा शुरू हो जाती है। कुछ दवाइयाँ तो अल्कोहलिक भी होती हैं, जिनके ऊपर वार्निंग दी हुई होती है कि आप इसे पीकर ड्राइविंग या मशीन आदि ना चलाएं। जब खांसी का सस्ता इलाज आपके घर में ही मौजूद है तो आपको बाजार जाने की क्या आवश्यकता है। हेलो नमस्कार, आपका एक बार फिर स्वागत है हमारे YouTube चैनल में। क्या आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब किया है? यदि हाँ तो आपको थैंक्स, नहीं तो आप इसे अभी नीचे दिए सब्सक्राइब बटन पर क्लिक कर सब्सक्राइब करें, जिससे कि आपको हमारे आने वाली वीडियो की जानकारी सबसे पहले मिले। सूखी खांसी में गले में कुछ फंसा हुआ सा लगता है। सूखी खांसी बिना कफ वाली खांसी होती है। खांसी वैसे तो दिन में कम होती है, पर रात में खांसी अधिक होती है, जिसकी वजह से आपकी व आपके परिवार के व्यक्तियों की नींद में भी बाधा उत्पन्न होती है। कुछ घरेलू उपायों से आप सूखी खांसी से निजात पा सकते हैं। अपनी सूखी खांसी को दूर करने के लिए आप मुलैठी ले लें और इसको बारीक पीस कर इसका चूर्ण बना लें और इसे 2 कप पानी में डालकर उबाल लें। जब पानी आधा कप बचे तब उतार लें। इसे आधा सुबह और आधा शाम को सोते समय बिना गर्म किए ही पी लें। इससे आपको सूखी खांसी से आराम मिल जाएगा। आप सूखी खांसी को दूर करने के लिए दूसरा उपाय यह कर सकते हैं कि आप छिलका सहित 10 ग्राम छोटी हरी इलायची ले लें और इसे तवे पर गर्म कर लें। जब छिलके जल जाएं और काले पड़ जाएं तब उतार लें और ढककर रख दें। ठंडा होने पर पीस कर इसका बारीक चूर्ण कर लें। इस चूर्ण को रोजाना आधा चम्मच थोड़े से शहद में मिलाकर दिन में 2-3 बार खाने से सूखी खांसी ठीक हो जाती है। थैंक्स फॉर वॉचिंग।